सब्सक्राइब कीजिए टेक एंड सोशल चैनल को हर रोज एक नई वीडियो देखने के लिए और दबाइए बगल में दिए हुए बेल आइकन को, जिससे आप देख सके लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। तो दोस्तों आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और रिव्यू करने वाला हूं Honor के 9N फ़ोन की, जो बहुत ही लेटेस्ट है और ये आपको एक्सक्लूसिव फ्लिपकार्ट पे मिल रहा है केवल। और अभी इस वीडियो के बाद शायद ये मार्केट में भी आ गया होगा, तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और रिव्यू भी करके बताने वाला हूं। दोस्तों ये वीडियो मेरे एक सब्सक्राइबर जो मेरे बहुत ही अच्छे मित्र हैं उन्होंने भेजा है बना के, क्योंकि वो मेरे पास आ नहीं पाए थे, तो मैं इसको जैसे का तैसे दिखाऊंगा। प्रोसेसर काइराइन 659 ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, 3D स्मार्ट पोर्ट्रेट मेकअप इसमें है और डिस्प्ले बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही शानदार है। नोच डिस्प्ले के साथ है ये फ़ोन और फैशनेबल अपीयरेंस है। इसमें ड्यूल 2.5D कर्व ग्लास के साथ ये फ़ोन है। जैसे ही वो फ़ोन को यूज कर लेते हैं तो मैं आफ्टर यूज रिव्यू उनसे मिल के बताऊँगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। अभी मैं आपको फ़ोन दिखा दिया मैंने, इस तरह का कुछ फ़ोन है। नोच डिस्प्ले है और इसमें 3GB रैम के साथ 32GB रोम है। 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, यानी फ्रंट कैमरा बहुत ही पावरफुल है। बैक कैमरा 13 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल यानी ड्यूल कैमरा पीछे दिया हुआ है। इसमें ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। बॉडी बहुत सही है। 3 कलर में ये मिल रहा है, सफ़ायर ब्लू में, ब्लैक में और एक और कलर है जो मुझे अभी याद नहीं आ रहा, तो मैं इसको आपको दिखाने जा रहा हूँ। फेस अनलॉक के साथ साथ फिंगरप्रिंट 4.0 भी है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ फ़ोन कैसा है। तो फ़ोन ये आया था फ्लिपकार्ट पे, क्योंकि फ्लिपकार्ट पे एक्सक्लूसिव सेल चल रही थी। ओनली ऑन फ्लिपकार्ट पहले लॉन्च हुआ था ये फ्लिपकार्ट पे ही, अब शायद इसके बाद ये मार्केट में भी आ गया। तो फ्लिपकार्ट का ये बॉक्स खुल रहा है और इसमें से ब्लू कलर के बॉक्स में शायद फ़ोन है और उसके साथ बिल भी है। उसके साथ बॉक्स में और कुछ नहीं है और उसके साथ बिल भी दिया है। काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम इस तरह की बबल पैकिंग में आते हैं, क्योंकि बबल पैकिंग किसी भी शॉक प्रूफ के लिए ठीक रहता है। अगर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है तो शॉक, अगर उसको झटका भी लगता है तो अंदर से वो डैमेज होने का खतरा नहीं रहता, क्योंकि बबल पैकिंग बहुत ही अच्छी तरीके की होती है। उसमें आपने देखा ही होगा, क्योंकि बहुत सारा उसमें सपोर्ट होता है, एक स्पंज की तरह होती है। तो फ़ोन बिल्कुल लॉक है, चारों तरफ से सील पैक है। तो पहले इसको सील को ब्रेक कर लेते हैं। दो तरफ टेप लगी हुई है इसकी। अच्छा, अब देर नहीं करते और फ़ोन को खोल लेते हैं। आपके सामने Honor 9N लिखा हुआ है इस पर और बहुत ही ज़बरदस्त फ़ोन है। इसके 2 वैरायटी हैं, एक 3GB रैम में है, एक 4GB रैम में है। ज़्यादा अंतर नहीं है पैसों का, 1500-1600 रुपये का अंतर है। और ये फ़ोन 9,500 से लेकर 10,000 के रेंज के बीच में अलग अलग साइटों पे अलग अलग तरीके से अब देखने को मिल रहा है। और ये मंगाया था 9,500 रुपये का, ऑफ़र चल रहा था फ्लिपकार्ट की तरफ से, तो उसमें ही ये डील मिली थी। और 9,500 रुपये में ये 3GB रैम के साथ 32GB रोम है, यानी इंटरनल मेमोरी 32GB है। आप इसमें अलग से 256GB तक का SD कार्ड लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा फिनिश है। और जो ये कलर है ब्लू कलर बहुत ही अच्छा होता है किसी भी फ़ोन के लिए, क्योंकि पहले ब्लैक ज़्यादा चल रहा था, लेकिन इस समय ब्लू का बहुत क्रेज़ है, वो भी सफ़ायर ब्लू, मतलब एक तरह से डायमंड की तरह चमकता है। तो ये वाला ब्लू। तो ये बॉक्स है, बॉक्स में देख लेते हैं और क्या क्या कंटेंट मिला है। यूज़र मैनुअल के साथ साथ वारंटी कार्ड भी है, तो जब भी फ़ोन यूज करें तो अभी से पढ़ने की वैसे ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। काफ़ी कुछ एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएगा इसमें। वारंटी कार्ड है, संभाल के रखिए। अगर आपको वारंटी लेनी है तो इन चीज़ों को हमेशा संभाल के रखिए। 1 ईयर्स की वारंटी के साथ कोई भी फ़ोन आ रहा है आजकल इंडिया में, और ये सारे फ़ोन 1 ईयर वारंटी के साथ आते हैं। जो एसेसरीज होती है, जैसे बैटरी हुआ, चार्जर हुआ, वो 6 मंथ की वारंटी में होते हैं। वैसे चार्जर का 3 मंथ होता है और जो बैटरी होती है उसकी 6 मंथ की वारंटी के साथ आता है। जैसा सभी फ़ोनों में दिया जाता है
बैक कवर और ट्रांसपेरेंट बैक कवर है। बैक कवर अगर मिल जाता है तो बहुत ही अच्छी बात होती है, क्योंकि अगर आप अलग से बैक कवर लेने जाते हैं तो एक तो आपको फ़ोन के साइज़ का बैक कवर नहीं मिलता जल्दी, या मिलता भी है तो महंगा मिलता है। ये चार्जर है, फास्ट चार्ज है। आजकल अधिकतर फ़ोनों में जितने भी 6000 7000 से ऊपर के फ़ोन हैं सभी में फास्ट चार्ज केबल आ रही है, और सी टाइप केबल है ये, फास्ट चार्जिंग सी टाइप केबल। इसके साथ साथ आपको सिम कार्ड निकालने के लिए पिन भी दी हुई है, जो अधिकतर काफ़ी फ़ोनों में मिलती है। ये संभाल के रखना चाहिए, क्योंकि पिन निकालने के लिए इस पिन का क्योंकि सिम निकालने के लिए इस पिन का इस्तेमाल होता है। सिम की वही ट्रे है, उसमें 2 सिम लगती हैं और एक SD कार्ड के लिए, यानी एक ही ट्रे में तीनों चीज़ हैं। तो इसका उपयोग आप फ़ोन की सिम लगाने या डालने में कर सकते हैं। तो अब ज़्यादा देर नहीं करते, फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। ये फ़ोन को मैं ऑन कर रहा हूँ और ये आपका फ्रंट पे ही आ गया हॉनर लिखा हुआ, बहुत ही जल्दी स्टार्ट हुआ। अब देखते हैं प्रोसेसिंग करके ये जो मैन स्क्रीन है वो कितनी देर में आती है। आपके सामने ही है ये, और 3 GB रैम के साथ ये फ़ोन है, और फिंगरप्रिंट सेंसर भी है इसमें, फिंगरप्रिंट लॉक है और फेस लॉक भी इसके अंदर दिया हुआ है। नोच डिस्प्ले है, बहुत ही शानदार इसकी नोच डिस्प्ले है। जो इसका रिव्यू है यूज़र का और जो ये इन्होंने मुझे फ़ोन में बताया था उसका बहुत ही अच्छा मतलब एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैंने इन्हें 1-2 दिन पहले ही फ़ोन किया था और इस फ़ोन के बारे में पूछा था, तो इन्होंने बताया था कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही क्लियरिटी बहुत है और बहुत ही अच्छी प्रोसेसिंग है, सारी चीज़ें हैं। अभी कुछ दिन बाद अगर इन्हें टाइम मिलेगा तो ये मेरे पास आएंगे और मैं इनसे मिल के इस फ़ोन का रिव्यू करूँगा, आपको सारी चीज़ें दिखाऊंगा, किस तरह से फ़ोटो क्वालिटी क्या है, क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, और बैटरी कितना चलता है, कैसे क्या है, चलने में कैसा है, आप देख ही रहे होंगे। तो ये स्टार्ट हो गया है, और जो सेटअप आता है स्टार्टिंग में वो सारी चीज़ें सेटअप है, यहाँ पे अपने हिसाब से कर लीजिए। दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर जरूर करिए, जिससे इस तरह की और वीडियो आपको देखने को मिलेगी हमेशा। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस पर आपको क्लिक करना है, और उसके बाद एक बेल आइकन यानी घंटी का बटन दिखाई देगा, उस पर दोबारा से क्लिक कर दीजिए, जिससे आपको मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो इस तरह की देखने को मिलेगी सबसे पहले। तो लाइक शेयर जरूर करिए और कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।